Hi friends, good morning to all of you. Welcome back my channel Smile Queen Twinkle. आपण माने मु आशा करूची समस्ते बहुत भलरे थिबे मु तो बहुत भलरे अछि आज पंचुगर प्रथम दिन मो तरफ आपण मानक हार्दिक अभिनंदन और शुभेच्छा और शुभकामना आपण मानक परिवार खुशी रे रुहंतु आपण भी खुशी रे रुहंतु मिति भगवान के पाखे प्रार्थना करूची तो टिके आज किसी मपाणु कहि शीत दिन तो कहती चर्म केमी कौन माने ताकू ठीक से माने रखिए ता विषय कही आज कहि मुझे माने घरोई उपचार रे ए ठंडा हो खास हो कि जमती जोर जोरुआ लगुब मुंड बिंधुब एसबू तो शीत दिन कंपलसरी लगी थाए तो एसबू गुरु केमी आम मुक्ति पाइबा घरोई उपचार रे घरोई मेडिसिन ने तो से विषय में आपन किछ कहबी तो चलतु आज टी मंदिर जाई पारलिनी कौन पे ना टिके कौन लेट हो गला सोईकी उठिबारे कौन पे ना मु अलार्म दिए सब बेले उठे आज कौन है कि माने अलार्म माने ये तो नहांती जाइचंती पूरी तो मत तो डर डर लगुला लाइट घर देकी शोती तो कौन है कि मोबाइल ये कहले कि फोन टा करी मु तेणु फोन चार्ज बहुत कम थिला तो बसई देखी शोली बसई देखी जो शोई पड़ली मुझे कहली आनी बिहारी बोली आ निद भांगिलानी आने तो शोई पड़ली शोई पड़िया भितर मन ना अलार्म देवाई कि सी भी फोन करते उठे पारिनी तो कौन है एमती शोकी लेट उठेगला 5टा बाजीगला उठला बेलू तो घर झाड़ू करके गाधेला बेलू पूरा 6टा हो गला तो मुरुज फुरुज से पुणी पकेबार अच्छी आ कौन केमी जी मंदिर जापारे काली जावा काली सियोर जी 3टार उठबी निहाती चलते ए कह आग ठंडाटा केमी हम भल हम सर्दी ठंडा सर्दी ये सब केमी भल हम आम जो तुलसी पत्र माने जोड़ा ठाकुर पूजा होची से तुलसी पत्र तो छिड़ाती तो अलग जगार अन्न जगार जो तुलसी गछ उठी से किसी पत्र आने भारी पत्र को बाटी ने बाटी नेला महू महू 2 चामच मिसेबे से पी ने मुझे सब जानी कहली मु जानी जेहेतु अन्य मैंने किए जानी थे प्राय लोक तो ये ठंडा विषय जानी तो पी ने पीला बहुत रिलैक्स लगे ठंडा सर्दी ये सब जो जिनस भल हो निहाती मु जानी निहाती आपको जनईदेवी कौन बोले से भाविकी जनईदे तो खास माने कौन कहले जमती ज्वर जोरुआ देह पीड़ा ये सब माने पीड़ा पीड़ा लगे एपटे जन सांग गले तो से आपको टिके स्टॉप करनेली तो कौन करेंगे कि माने अदा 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 5 ग्राम नहीं जी तुलसी पत्र भी 5 ग्राम आने भारी 5 ग्राम आ कौन मापिबे कि एति खंडे हेले 5 ग्राम बोधे पूरा प्राय हो तुलसी पत्र भी एति खंडे आनी हारी ताकू माने मिसेकी छेची ने तो तापर पान भी किसी एने जो चूर्ण मरा है तो से पान नु गोटा पान खाली पान चोबे माने जो टोटाल टिके छेची ने छेची नाला चोबेकी खाईजे खाइला उषुम पानी पीदेवे देखिए तार रिजल्ट बहुत बढ़िया काम दब आ बहुत भल भी लगे तो एबे ये सब कौन घोड़ा बिंधा देह हाथ होता है जो खास निहाती कमिज आपण खास किसी कह कहते जो घोड़ा बिंधा देह होता है यहाँ हूँ जोटा पूर्वर कहली पान आउ माने पान आउ तुलसी पत्र अदा ये सब खाइले तापर उषुम पानी पीले मुंड बिंधुले मुंड भल हो देह हाथ घोड़ा बिंधा होते भल हो ज्वर जोरुआ लगुले से भी भल हो सबू करी थे देखो निहाती रिजल्ट सांगे सांगे पाइबे ये उपचार कले सांगे सांगे रिजल्ट मिल जाए तो आउ खास केमी कौन भल हम खास आउ जो कफ केमी कौन भल हम सहीटा कहूँ बारे देखी ना गोटे बैगण गछ भली देखा जाए कंटा कंटा थी पत्र तार बहुत जोरे बैगण भाई एति भेजी बैगण से कहते बैगण से नुह किंतु एड़िकी बैगण भाई पूरा भेजी बैगण तो से आने छेची ने छेची नेला महूरे मिसेकी पीबे देखिए बहुत जल्दी रिजल्ट मिल खास भल हो जदि भेजी बैगण तो लोक मैंने चिन्ह नी प्राय मिले तो बासंग पत्र नहीं जी पिपली
जोटा पिपली गुंड टिके नहीं जी बजार में मिल जाए प्राय तो महू पिपली गुंड हाफ चामच महू भी हाफ चामच आ बासंग पत्र जो रसटा छेचिला 2 चामच खंडे नहीं जी ताकू मिसईकी पी ने देखिए आराम लगे केते आराम लगे बहुत भी आराम लगे से माने एमती करंतु देखंतु निहाती बहुत भल लगिवो आउ जल्दी काश कफ एसबू होथिले बहुत रिलैक्स लगे आपण एसबू तो मुझे कहली ये 3टा उपचार करंतु निहाती रिजल्ट मिलला पर मते कमेंट करके कहबे कि नहीं सिस्टर एया हला कि से हला माने भल कमिला कि नहीं तो आउ कौन आउ कि आज मुझे गोटे बढ़िया जिनसटे वीडियो कर नहीं माने बिले माने पशु पशु भितर भी स्नेह ममता थाए भल पाइबा बहुत थाए माने आम मनीष मनीष भल पाइबारे भी किसी धोखा दे दौरान कि पशु पक्षी आदर स्नेह से सब के भूल माने जी पाइचे से माने भूली पारिबनी तो किसी वीडियो बिले आउ गाई केमिति माने गेल होते से वीडियो मुझे करने टिके आम घरे माने ये घर पाखे रंधा होता तो वीडियो टे करने चलतु मुझे सेयार कर दूसरी तापर टे कथा देखने पुआ देख से केमी गेल होती देख केमी गेल होती हाँ दौची देख के गेल होती बाछुरी के बिले देखिले तो आपको देखदेली केमी बाछुरी और बिले से दी जन गेल होती तो तापर किसी भी गोटे फोटो सेयार कर देछि भी केमी कौन मुरुज पकई आज पंचुगर मत आसनी तो बास एमती टे पकई देछि तो आज ये वीडियो को जो मैंने मो वीडियो को देखुंट नुआ आसी सब्सक्राइब करना प्लीज़ मो चैनल को सब्सक्राइब करने आमती मो सहित मत सब सपोर्ट करूँ आउ मो वीडियो को लास्ट पर्यंत देखि थैंक यू सो मच आज ये पंचुगरे किए को मंदिर गले कौन गले मत प्लीज कमेंट करके जनइबे तेणु मुझे जानीपारि किए कौन करमी कौन तो मुझे हाँ गोटे कथा केमी मु कौन वीडियो कले आपन भल लगे केमी कौन वीडियो करा जाए मु तो जानी फास्ट टाइम करुच्ची मसे हम तो आपने मत निहाती शेयर करूँ कमेंट करूँ दीदी एमती वीडियो करूँ कि सेमती करूँ मु निहाती नहीं आसबि तो ये वीडियो को ये रखुच्छी लव यू टू ऑल जय जगन्नाथ जो मैंने सब्सक्राइब करना प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब करने आउ लाइक कमेंट शेयर करने को केबे भी भूलिबेनी लव यू जय जगन्नाथ।